मगर लाडले म्याऊ गो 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 गो। मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था। चलो go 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 go। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? A few moments later. खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। अब देख तू, अब तू गया बेटा, अब तू गया। देख तेरी औकात मैं दिखाता हूँ तुझे। देख, क्योंकि मैं बहुत दिनों से तेरा बहुत दिनों से खेल बंद करने के चक्कर में था। हेलो ले बेटा, अमेरिका क्या कहता था? क्या हो तुम? आज हम कहते तू क्या है बे? हमें अगर आप इन साउंड इफेक्ट्स को बिना पूरी वीडियो देखे इस्तेमाल करेंगे तो पक्का कॉपीराइट आएगा, इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखना। इन साउंड इफेक्ट्स को डाउनलोड करने के लिए आपको गूगल पर आकर सर्च करना है माई इंस्टेंस। जो पहली वेबसाइट आएगी उस पर क्लिक करें। यहाँ आप बटन वाले आइकन पर क्लिक करके साउंड सुन भी सकते हैं। डाउनलोड करने के लिए साउंड इफेक्ट के नाम पर क्लिक करें, नीचे स्क्रॉल करें और डाउनलोड MP3 वाले ऑप्शन को चुनें। आपकी डाउनलोडिंग शुरू हो जाएगी। अगर आपको यहाँ से डाउनलोड करने में कोई भी दिक्कत आती है तो आप मेरी टेलीग्राम चैनल पर भी जा सकते हैं। चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हाँ, आपको कॉपीराइट ना मिले इसके लिए इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर करें। इससे आप इन साउंड इफेक्ट्स को बिना किसी प्रॉब्लम के इस्तेमाल कर पाएंगे। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं अगली वीडियो में। खुश रहें और अपना ख्याल रखें।